जय श्री राम। अस कहि नारद सुमर हरे गिर जहि दीन असीस। हो यही यह कल्याण अब संशय तजहु गिरीश। सियापति रामचंद्र की जय। ऐसा कहकर भगवान का स्मरण करके नारद जी ने पार्वती को आशीर्वाद दिया और कहा कि हे पर्वतराज, तुम संदेह का त्याग कर दो, अब यह कल्याण ही होगा। कहे अस ब्रह्म भवन मुनि गयऊ, आगिल चरित सुनहु यस भयऊ। पति एकांत पाए कह मैना, नाथ न मैं समुझे मुनि बैना। जो घर बर कुल होई अनुपा, करहि विवाह सुता अनुरूपा। न त कन्या बर रहु कुआरी, कंत उमा मम प्राणन प्यारी। जो न मिलई बरु गिर जहि जोगु, गिर जड़ सहज कहीं सब लोगु। सोई विचार पति करहु विवाहु, जेहि न बहोर होई उरदाहु। यूं कहकर नारद मुनि ब्रह्मलोक को चले गए। अब आगे जो चरित्र हुआ उसे सुनो। पति को एकांत में पाकर मैना ने कहा, हे नाथ, मैंने मुनि के वचनों का अर्थ नहीं समझा। जो हमारी कन्या के अनुकूल घर वर और कुल उत्तम हो तो विवाह कीजिए, नहीं तो लड़की चाहे कुमारी ही रह जाए। मैं अयोग्य वर के साथ उसका विवाह नहीं करना चाहती, क्योंकि हे स्वामिन, पार्वती मुझे को प्राणों के समान प्यारी है। यदि पार्वती के योग्य वर न मिला तो सब लोग कहेंगे कि पर्वत स्वभाव से ही जड़ मूर्ख होते हैं। हे स्वामी, इस बात को विचार कर ही विवाह कीजिएगा, जिसमें फिर पीछे हृदय में संताप ना हो। अस कही परी चरण धर सीसा, बोले बच बोले सहित स्नेह गिरीसा। बर पावक प्रगटे ससि माही, नारद बचन अन्यथा नाही। इस प्रकार कहकर मैनापति के चरणों पर मस्तक रखकर गिर पड़ी। तब हिममान ने प्रेम से कहा, चाहे चंद्रमा में अग्नि प्रकट हो जाए, पर नारद जी के वचन झूठे नहीं हो सकते। प्रिया सोच परिहरहु सब, सुमिरहु श्री भगवान। पार्वत ही निर्मयु जेहि, सोई करहि कल्याण। सियापति रामचंद्र की जय। हे प्रिय, सब सोच छोड़कर श्री भगवान का स्मरण करो, जिन्होंने पार्वती को रचा, वे ही कल्याण करेंगे। अब जो तुम ही सुता पर नेहु, तो वस जाए सिखावन देहु। करे सो तपु जेहि मिलहि महेशु, आनो पाए न मिटई कलेसु। नारद बचन सगर्व सहेतु, सुंदर सब गुण निधि वृष केतु। अस विचार तुम तजहु असंका, सबहि भांति शंकर कलंका। सुन पति बचन हर्ष मन माही, गई तुरत उठ गिर जा पाही। उमई बिलोक नयन भरे भारी, सहत स्नेह गोद बैठारी। बारही बार लेत उर लाई, गद गद कंठ न कछु कही जाई। जगत मातु सर्वज्ञ भवानी, मातु सुखद बोली मृदुवानी। अब यदि तुम्हें कन्या पर प्रेम है तो जाकर उसे यह शिक्षा दो कि वह ऐसा तप करे जिससे शिवजी मिल जाएं। दूसरे उपाय से यह कलेश नहीं मिटेगा। नारद जी के वचन रहस्य से युक्त और सकारण हैं, और शिवजी समस्त सुंदर गुणों के भंडार हैं। यह विचार कर तुम मिथ्या संदेह को छोड़ दो। शिवजी सभी तरह से निष्कलंक हैं। पति के वचन सुन मन में प्रसन्न होकर मैना उठकर तुरंत पार्वती के पास गई। पार्वती को देखकर उनकी आंखों में आंसू भर आए। उसे स्नेह के साथ गोद में बैठा लिया, फिर बार बार उसे हृदय से लगाने लगी। प्रेम से मैना का गला भराया। कुछ कहा नहीं जाता। जगत जननी भवानी जी तो सर्वज्ञ ठहरी। माता के मन की दशा को जानकर वे माता को सुख देने वाली कोमल वाणी से बोली, सुनहि मात मैं दीख अस, सपन सुनावहु तो। सुंदर गौर सुबि विप्रवर, अस उपदेश हूँ सियावर रामचंद्र की जय। माँ सुन, मैं तुझे सुनाती हूँ। मैंने ऐसा स्वप्न देखा
कि मुझे एक सुंदर गौर वर्ण श्रेष्ठ ब्राह्मण ने ऐसा उपदेश दिया है। करहि जाय तप शैल कुमारी, नारद कहा सो सत्य विचारी। मातु पितहि पुनि यह मत भावा, तप सुख प्रद दुख दो सुन सावा। तप बल रचहि प्रपंच विधाता, तप बल विष्णु सकल जग त्राता। तप बल शंभु करहि संहारा, तप बल से सुधरहि मही भारा। तप आधार सब सृष्टि भवानी, करहि जाय तप अस जिय जानी। सुनत बचन विस्मित महतारी, सपन सुनायो गिरहि हंकारी। मातु पितहि बहुविध समुझाई, चली उमा तप हित हरसाई। प्रिय परिवार पिता और माता, भय बिकल मुख आव न बाता। हे पार्वती, नारद जी ने जो कहा है उसे सत्य समझकर तू जाकर तप कर। फिर यह बात तेरे माता पिता को भी अच्छी लगी है। तप सुख देने वाला और दुख दोष को नाश करने वाला है। तप के बल से ही ब्रह्मा संसार को रचते हैं और तप के बल से ही विष्णु सारे जगत का पालन करते हैं। तप के बल से ही शंभु संहार करते हैं और तप के बल से ही शेष जी पृथ्वी का भार धारण करते हैं। हे भवानी, सारी सृष्टि तप के आधार पर है, तप के ही आधार पर है। ऐसा जीवन जानकर तू जाकर तप कर। यह बात सुनकर माता को बड़ा अचरज हुआ और उसने हिमवान को बुलाकर वह स्वप्न सुनाया। माता पिता को बहुत तरह से समझाकर बड़े हर्ष के साथ पार्वती जी तप करने के लिए चली। प्यारे कुटुंबी पिता और माता सब व्याकुल हो गए, किसी के मुंह से बात नहीं निकलती। वेद सिरा मुनि आए तब, सब ही कहा समुझाए। पार्वती महिमा सुनत रहे, प्रबोध ही पाए। सियापत रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल विरध संभारी, हरौ नाथ मम संकट भारी। सिया पर रामचंद्र की जय।